15 लाख लोगों को मुतासर करने के बाद बादल एक दफा फिर से पंजाब वालों से बगावत करने वाले हैं, जिससे इस्लामाबाद, रावलपिंडी, गुजरात, फैसलाबाद, सरगोदा, सियालकोट और लाहौर मुतासर हो सकते हैं। इसी बार इससे एक दफा फिर से रावी में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब आ सकता है। वही रावी जो पहले ही कई देहातों को अपनी लपेट में ले चुका है, अगले कुछ ही दिनों तक मजीद तबाही मचा सकता है। इसके अलावा रावी और चनाब ने मिलकर मुल्तान का रुख कर लिया है। इसी मुल्तान ने वार्निंग जारी कर दिया है कि एक बड़ा सैलाबी रेला अगले 2 दिनों में मुल्तान को हिट करेगा। NDMA ने भी मुल्तान शहर के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया है। कहा जा रहा है कि जब ये सैलाबी रेला मुल्तान से टकराएगा तो ऑलमोस्ट 130 के करीब गाँव निकल सकता है। इसी सूरत हाल के पेश नजर इंतजामिया ने मुल्तान की 60% आबादी को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया है। सिर्फ पंजाब ही नहीं बल्कि हमारे सिंध के भाइयों के लिए भी अगले 4 से 5 दिन बड़े अहम हैं, क्योंकि पंजाब का सैलाबी रेला सिंध में दाखिल होकर दरियाए सिंध के करीब आबाद शहरों को डुबो सकता है। कराची वाले जिस वक्त खुद को महफूज समझ रहे हैं, NDMA ने उनके लिए भी अलर्ट जारी कर दिया है। कराची वालों तैयार हो जाओ, क्योंकि कल से 2 सितंबर तक शदीद बारिशें होने वाली हैं। बारिशों से कराची में सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। अल्लाह पाक मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत करे। अपने भाई को दीजिएगा इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, आपका एक सब्सक्राइब हमें नई वीडियो बनाने में मजबूर करता है। शुक्रिया।